नमस्कार, मैं डॉक्टर सिद्धार्थ पटनवर, कंसल्टेंट पल्मोलॉजिस्ट वीवाई हॉस्पिटल रायपुर। आज मैं आपके सामने लंबी चली आ रही खांसी के बारे में कुछ तथ्य रखना चाहूंगा। कोई भी खांसी अगर किसी भी कारण से 8 हफ्ते से ज्यादा अगर आपको है तो यह एक चिंता का विषय है तथा इसके लिए उपयुक्त जांच करवाना बहुत जरूरी है। लंबी चली आ रही खांसी के बहुत से कारण हैं, जिनमें सबसे प्रमुख कारण अस्थमा या फिर दमा की बीमारी है। ऐसे और भी अनेक दमा के जैसे सिम्टम वाली बीमारी हैं जो कि लंबी खांसी के लिए जिम्मेदार माने जाते हैं, जिनमें सबसे प्रमुख सीओपीडी या फिर जो कि अभी आपने देखा हाल ही में कोविड के जैसे जिनके जो रिकवर हो चुके हैं मरीज, उनके पेशेंट्स या उन मरीजों में भी हमको बहुत लंबी खांसी के लक्षण दिखाई दिए हैं। साथ ही कई बार पेट की गड़बड़ियों जैसे कि जीईआरडी या फिर गैस्ट्राइटिस जैसे बीमारियों के कारण भी काफी लंबे समय तक खांसी होने के लक्षण देखे गए। नाक से संबंधित परेशानियां, नाक से संबंधित पानी आना या फिर बहुत ज्यादा छींक आना, ये भी एक लंबी चली आ रही खांसी के कारण हो सकते हैं। किसी भी कारणवश हो पर आपको अपनी समुचित जांच करानी जरूरी है, जिसमें एक्सरे कराना प्रमुख है तथा मशीन द्वारा पीएफटी या फिर स्पायरोमेट्री जांच करवाना बहुत जरूरी है, ताकि लंग की या फेफड़े की क्षमता का आकलन किया जा सके। किसी भी कारण से अगर आपको लंबी खांसी से आप पीड़ित हैं तो कृपया अपने पल्मोलॉजिस्ट से संपर्क करें। धन्यवाद।